बहुत मेहनत। कुछ बना दूं मैं, मूड बना दिया। हाँ, मूड बोर्ड बना दिया भाई। अरे आता ना दिमाग में कुछ आता, लेकिन मैं कर नहीं पाता उसका कुछ भी। लास्ट वीडियो आपकी है इस चैनल पे। अच्छा, चला के देखो। अच्छा, इसमें एक और एंगल डालता ना जिसमें तू तेरी शकल हो और वो दिख रहा हो बनाते वो हुए। मैंने ब्लॉग में डाला है थोड़ा सा। अच्छा, तुमने जब मैं बना रहा था ना। ओके। तो इस पे आर्ट चैनल पे वो नहीं डालते आप जिसमें आपका फेस भी आ रहा हो? नहीं, वो पहले डालता था लेकिन अब नहीं, अब ओनली टाइम लैप्स वीडियो बनाते हुए। तो गाइस भाई को स्केच दे दिया मैंने, फिर अब लंच करते हैं तो फिर निकलते हैं, जाने का टाइम आ चुका है। और ये बताओ कि वीडियो कब आ रही है? तेरे को मैं जाने नहीं दूंगा। हैं? मैं तेरे को जाने नहीं दूंगा। ये ऐसे फालतू सवाल पूछेगा तो मैं तेरे को जाने नहीं दूंगा। अच्छा, और रोस्ट कब कर रहे हो? मुझे कब रोस्ट कर रहे हो? इतना मैं नहीं देख सकता। इतना जहर मैं नहीं देख सकता, मुझे माफ कर दिया। लो कर दिया। तू मेरे ब्लॉग चैनल पे 5 मिलियन करवा दे गाइस, हमारे ब्लॉग चैनल पे 5 मिलियन करवा दो, फिर हम रोस्ट बना देंगे सौरभ जोशी का, उसी खुशी में। चलो ठीक है गाइस, करवा देना फिर।